नमस्कार। आज हम लोग आयुर्वेद का बहुत ही अहम भाग यानी गिलोय के बारे में हम बात कर रहे हैं और उसके बारे में हम जानेंगे कितना ये फायदा करता है। जब से चाय हम लोग के बीच में आया तब से तमाम बीमारियों का हम लोग के बीच में आगमन भी हो गया। पहले के लोग बहुत कम बीमार पड़ते थे। हम लोग के बीच में कई ऐसे लोग मिल जाएंगे जो वृद्ध और पुराने हैं, जिन्होंने आज तक दवा ही नहीं खाई। आप शायद विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन जिसके घर पे ऐसे लोग हैं जिनको दवा की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी, वो आप हमारी बात पे ज़रूर विश्वास करेंगे, क्योंकि उन्होंने आयुर्वेद को अपनाया। खाने पीने का तरीका उनका सही था। आज हम लोग का खाने पीने का तरीका गलत है। तो सबसे पहले हम काढ़ा के बारे में बात करेंगे, यानी चाय के बारे में हम बात करेंगे। ये चाय इतना क्यों प्रचलित हो गया, थोड़ा सा इसके बारे में हम गहराई में जाते हैं। जब अंग्रेज यहाँ से जाने लग गए ना, तो जिस प्रकार से कोरोना के समय में चारों तरफ बैरियर लग गया था कि एक जगह से दूसरे ज़िले में नहीं जा सकते हैं, या एक गांव से दूसरे गांव में जाना भी कभी कभी कठिन इसमें हो गया था, वैसे ही अंग्रेज़ों ने बैरियर लगा दिया था। जो भी भारतीय उधर जाता था तो उसको बैठा के चाय पिलाते थे। उसके बाद आगे जाएं, पहले के लोग चाय का हाल नहीं जानते थे, दूध पीते थे। पहले के लोग अखाड़े में जाते थे या दौड़ के आते थे तो सुबह के टाइम में वो दूध पीते थे। लेकिन आज क्या चीज़ है, आज जब दौड़ के बच्चे आएंगे या हमारे बच्चे घर में सो के उठते हैं तो माताएं बहनें उनको चाय देती है दूध के बदले, जो बेहद ही खतरनाक होता है। देखिए, शुगर इतनी तेज़ी से हमारे देश में फैल रहा है कि शुगर के मामले में पूरे विश्व में भारत को राजधानी कहा जाता है। शुगर कितनी तेज़ी से शुगर फैल रहा है। अगर गिलोय का काढ़ा पिएंगे, गिलोय का चाय पिएंगे तो आपको शुगर होगा ही नहीं। देखिए कितना बेनिफिट और कितना बढ़िया काम करता है। नहीं तो अभी ऐसे लोग मिलेंगे कि उनके पास बहुत सारा पैसा है, खाने का मन करेगा कि मीठा कुछ खा लें, रसगुल्ला खा लें, कुछ और खा लें, लेकिन खा नहीं सकते हैं। ज़रा सोचिए, वो धन वो पैसा किस काम का, कि सामने रहते हुए भी हम ललचा रहे हैं लेकिन खा नहीं रहे हैं। इसमें स्ट्रेस, टेंशन और ये जो चाय है ना, उसकी बहुत बड़ी भूमिका है। किसी के घर चले जाइए तो मेहमान आए हैं तो उनको चाय ही पूछेंगे और कुछ नहीं देंगे। दिमाग में सीधे जाएगा कि हाँ, कम से कम चाय तो जरूर पिला दिया जाए। कोई मित्र रास्ते में मिल गया बाजार में, उसको हम चाय पिलाएंगे। अगर हम व्रत करते हैं ना, तो व्रत भी करेंगे तो उसमें हम चाय ही पियेंगे। टेंशन हुआ तो भी चाय पीना है। जरा सोचिए, हर जगह चाय। इस तरीके से टीवी अखबार में ऐसा प्रचार हुआ कि हम लोग के दिमाग में भर दिया गया कि चाय पीना है। और सबसे बड़ी बीमारी का कारण है चाय। जरा सोचिए, अगर हम लोग गिलोय का बढ़िया से प्रचार करते हैं और हर घर में लोग काढ़ा बनाकर, यानी काढ़ा का मतलब चाय, काढ़ा कोई जैसे हम लोग को अजीब सा लगता है काढ़ा, जी नहीं, आप उसको चाय ही बोलिए। तो उसका चाय अगर पीना आप शुरू कर देते हैं तो आपको कोई बीमारी नहीं होगी। हर गांव में इसको, गिलोय को हम लोग कहीं भी लगा सकते हैं। आप इसका खूब प्रचार करिए। हकीकत में देश की बहुत बड़ी सेवा आप करेंगे, मानवता की बहुत बड़ी सेवा करेंगे। अगर लोगों को खाली इतना बता दें कि आप का चाय पीजिए, काढ़ा का पीजिए, गिलोय का पीजिए। अगर उसमें जो भी चाहे डाल सकते हैं, तुलसी पत्ता डाल दीजिए, अदरक डालिए, लौंग, इलायची ये भी डाल सकते हैं, अश्वगंधा भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं, डाल के उसको पी सकते हैं। तो अगर इसका गिलोय का चाय पीते हैं तो सोचिए कि कम से कम कई ऐसी भयानक बीमारियां हैं जो आपके आसपास नहीं आएगी। सबसे पहले जो फ्लू है ना, बुखार, जरा सा इम्यूनिटी हमारा कमज़ोर हुआ, ये तो सभी जान चुके हैं कि इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए गिलोय लेना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि खुद सरकार ने इतना प्रचार किया गिलोय का। जब कोरोना आया तभी से लोग इसका प्रचार, तभी इसके बारे में लोग जाने, नहीं तो उसके बारे में लोग इस अनजान थे। चाय छोड़कर लोगों ने गिलोय पीना शुरू कर दिया। ये इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत ही उत्तम दवा है। इम्यूनिटी का मतलब समझते हैं आप लोग? जैसे जरा सा कुछ हुआ नहीं तो सर्दी खांसी हो गया, जुकाम हो गया, ठंड लगने लग गई, थोड़ा सा गर्मी हुआ, बहुत ज़्यादा पसीना आने लग गया। ये सब कई चीज़ें हैं। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए चाहिए अगर आपको, तो सबसे ज़बरदस्त चीज़ बिना पैसे का यह है गिलोय। आप इसको पीजिए। किसी को फ्लू हो ना, देखिए स्वाइन फ्लू, आपने नाम सुना होगा, स्वाइन फ्लू। स्वाइन मतलब सुअर,
फ्लू मतलब जुखार, जुखाम। जुखाम क्या है? यानी फैलने वाला एक बीमारी है, सांस से फैलने वाला बीमारी। कैसे छींक दिए हैं, हम बात कर रहे हैं तो ये क्या फैलने वाला बीमारी है, खांसते हैं छींकते हैं तो वो जुखाम है। तो स्वाइन फ्लू, ये स्वाइन फ्लू पहले कैसे था कि जो लोग सुअर पालते थे ना, केवल उन्हीं लोगों को होता था, क्योंकि एक प्रकार का मच्छर होता है कैटलेस नामक है। कैटलेस नामक मच्छर जो होते हैं ना, सुअर को काटते हैं, फिर वो मानव को अगर काटते हैं, मनुष्य को काटते हैं तो उसको स्वाइन फ्लू हो जाता था, इसलिए स्वाइन फ्लू नाम दिया गया। लेकिन 2009 के बाद उसने अपना रूप विकसित किया और ये मनुष्य से मनुष्य में होना शुरू हो गया। सरकार ने बीच में जो है ना, सुअर को गांव से दूर कर दिया था कि वहां दूर थोड़ा सा उसका बाड़ा बना जाए उसको रखने के लिए। और मच्छर जो होते हैं ना, कम से कम 3 से 4 किलोमीटर उड़ के जा सकते हैं। तो स्वाइन फ्लू भी क्या है, सुअर को काट के अगर मच्छर किसी आदमी को काटे तो स्वाइन फ्लू हो जाता था। लेकिन अब इस तरीके से इस फ्लू ने अपना स्तर बढ़ा लिया कि इंसान से इंसान में होना शुरू हो गया। ये 2009 के बाद विकसित हुआ। वैसे कोरोना आया, अलग अलग तरह की कई बीमारियां हम लोग के बीच में आ रही है। स्वाइन फ्लू हो गया, डेंगू हो गया, मलेरिया हुआ, चिकनगुनिया हुआ, यानी ये कई प्रकार के बुखार हम लोग के बीच में अपना हर बार स्तर अपना बदलते हैं, अपना रूप बदलते हैं। लेकिन कोई भी बुखार हो, अगर आपने गिलोय का इस्तेमाल कर लिया, इसका हमेशा गिलोय का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी। अगर आपकी शक्ति ताकत मजबूत है, इम्यूनिटी मजबूत है, तो कोई बुखार आपके आसपास आने वाला नहीं है। अभी देखिए डेंगू बहुत तेजी से फैल रहा है। अभी जरूरत है कि हर घर में इसको पिया जाए। और ये सबसे बड़ी मानवता है, सबसे बड़ी देश की सेवा है कि लोगों को जागरूक करें। आप प्रति घरों में इसको दें पीने के लिए, लोगों को जागरूक करें। ये बहुत बड़ी देश की सेवा होगी, मानवता की सेवा होगी। इसमें कुछ जाता नहीं है। गिलोय हर जगह मिल जाएगा। गिलोय में दालचीनी, अश्वगंधा, तुलसी, लौंग, इलायची, अदरक कुछ भी डाल के उसमें आप पी सकते हैं। बढ़िया काम करेगा, फर्स्ट क्लास का काम करेगा, शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। देखिए साहब, बुखार तो आपके पास आएगा नहीं। अगर आप गिलोय का सेवन करते हैं तो किसी भी तरीके का बुखार हो, प्लेटलेट्स की कमी हो, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया कुछ भी हो, आपके आसपास नहीं आएगा। आप विश्वास रखें, या कहीं भी आप किसी से पता कर लीजिए, देख लीजिए, बुखार का दुश्मन है ये। सालों तक बुखार आपके पास आने वाला नहीं है। आप इसको आजमा के देखिए। नहीं तो अभी कई लोग ऐसे मिल जाएंगे, उनको कब बुखार है कब बुखार है उनको पता नहीं है। 4 दिन ठीक रहेंगे, 4 दिन के बाद फिर बुखार हो जाएगा, 2-4 महीने ठीक रहेंगे, फिर उनको बुखार आ जाएगा। किसी को नाक बहने लग जाता है, खांसी होती है, छींक आता है, तमाम ऐसी परेशानियां होती है बुखार संबंधी, सांस संबंधी, यानी दमा होती है, तो होता है ना दमा, खांसते रहते हैं। नहीं होगा। आप करके देखिए, आप इसको पी के देखिए, आपको दमा हो, जुखाम हो, या किसी प्रकार का संक्रमण हो, इतना जबरदस्त ये काम करता है। टीबी होती है ना बहुत आदमी को, आप इसका इस्तेमाल करके देखिए गिलोय का। खांसी में, जुखाम में, टीबी में बहुत बेहतरीन काम करेगा। आप लोग का आश्चर्य हुआ कि कैंसर तक में काम करता है। कैंसर होता है ना लोगों को, कैंसर, उसमें भी काम करता है। अगर आपको मोटापा है, बहुत लोग मोटे होते हैं, पतले हो जाएंगे आप इसका इस्तेमाल करके देखिए, इसका लगातार चाय पी के देखिए। और ये नहीं कि अलग से कुछ बनेगा, जैसे चाय बनाते हैं, जैसे आपके घर में चाय बनना, केवल उसी तरह बनाइए। अगर वैसे काढ़ा नहीं बना सकते हैं तो जैसे चाय बनता है वैसे ही बनाइए, जैसे चाय उबलता है ना, बनाते हैं, वैसे ही चाय पत्ती की जगह पे इसको डाल दीजिए। आप पी के देखिए, मोटे आदमी पतले हो जाएंगे साहब। आप इसका इस्तेमाल करके देखिए, हर जगह मिलेगा ये। तो ये कई जगह काम करता है। कई विटामिन की कमी होती है हमारे शरीर में बहुत आदमी को, तो कई प्रकार के विटामिन में भी काम करता है, उस कमी को वो पूरा करता है। तो इसको अगर हमेशा इस्तेमाल करेंगे तो कई बीमारियों में आपको काम करेगा। कई कैसा है मैं इसको आपको दिखा देता हूँ लेके आपको, आप कहीं भी आपको देख सकते हैं, आपको मिल सकता है। ये देखिए, ये है, बढ़िया से इसको देख लीजिए। और कई रोगों में ये काम करता है। इसका आकार देख सकते हैं किस तरीके से है। ये जो है आपका किसी भी प्रकार का जो बुखार है, आपको एक आयुर्वेदिक चाय है एक तरह से। ये जुखाम, कफ, एलर्जी, अस्थमा, चिकनगुनिया, प्लेटलेट्स का कम होना, मोटापा, ये स्वाइन फ्लू हमने बता ही दिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ये देखिए सब में है। किसी तरह का इन्फेक्शन हो
भयंकर आर्थराइटिस हो, बार बार आप बीमार हो जाते हैं, नहीं उल्टी होता, उल्टी हो, दस्त हो, उन सब में बहुत ही बेहतरीन काम आपका करता है ये। यानी कई रोगों की ये दवा है। और जैसे हार्ट अटैक नहीं होता, बहुत आदमी को जैसे हार्ट अटैक हो जाता है और समय मौत हो जाती है, उसके लिए तो बहुत बढ़िया काम करता है। बहुत आदमी चलते फिरते हैं, भगवान को प्यारे हो जाते हैं। तो आपको हार्ट अटैक हो, कैंसर हो, डायबिटीज यानी शुगर हो, इन सब में बहुत बेहतरीन काम करता है। अब तो घर घर में देखिए बहुत आदमी को बीपी की प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर, बहुत ही बेहतरीन काम करेगा। आप लोगों को जागरूक करिए, लोगों को बताइए, बहुत बढ़िया काम करेगा। इसलिए कह रहा हूँ सभी आदमी इसको बढ़िया से देख लें और इसका सही इस्तेमाल करें। इसका सबसे बड़ा जानते हैं कारण क्या है? जैसे पहले जो है 7,32,000 हमारे देश में गुरुकुल हुआ करते थे। यह स्कूल तो अंग्रेजों की देन है। उस गुरुकुल में शस्त्र की, शास्त्र की बढ़िया पढ़ाई हुआ करती थी, जानकारी दिया जाता था। आज हमारे जो बच्चे हैं ना, जो बीए, एमए, इंटर ये सब पास हैं, अगर उसके घर में किसी को पेट में दर्द हो जाए, उल्टी होने लग जाए, दस्त होने लग जाए, तो भी भाग के डॉक्टर के पास जाएंगे वो। उनको नहीं पता है क्या घरेलू उपाय करें कि ठीक हो जाए, क्योंकि वो शिक्षा नहीं दी जा रही है और पहले वही शिक्षा सब दी जाती थी। आज छोटे से काम के लिए भी डॉक्टर के पास हमको जाना पड़ता है। जितना हम लोग कमाते हैं वो सब कमा के उठा के डॉक्टर को जाके दे आते हैं। आज हमारे देश में गरीबी तेजी से बढ़ रही है। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? हमारा भोजन, हमारी जीवन शैली। तो इसको बदलना होगा। अगर देश की सेवा के लिए अगर आप आगे आ सकते हैं तो आप आगे आए, आपका स्वागत है। मानवता की सेवा करें, ये सबसे बड़ी सेवा होगी। क्योंकि क्या है, ये गिलोय जो है हमारे देश का पूरा नक्शा बदल सकता है, जैसे चाय ने पूरा बदल दिया। देख लीजिए, चाय ने हमारे देश का पूरा नक्शा बदल दिया। अस्पताल भरे हैं, जाके देखिए बीमारियों से। क्या है? सबसे बड़ा कारण चाय है, क्योंकि सबसे पहले हम लोग चाय ही पिएंगे और जैसा भोजन करेंगे वैसा ही तो हमारा शरीर होगा। तो आपको बदलने की जरूरत है। अभी प्रति घर में जाके देखिए, कमर में, पैर में, जोड़ों में दर्द, शरीर में सूजन। मैं बहुत मरीज को देखता हूँ, जहाँ देखता हूँ कई ऐसे पेशेंट मिलते हैं जो दवा करा के थक गए हैं, लेकिन उनका दर्द नहीं जाता है। जब तक दवा करेंगे ठीक रहेगा, दवा छोड़ने के बाद फिर वैसे हो जाता है, शरीर में सूजन हो जाता है, ये जोड़ों में दर्द है, उठ बैठ नहीं पा रहे हैं। उम्र कितना? मात्र 40-50 साल। कोई तो 25-30 साल में ही जोड़ों में, कमर पैर में दर्द हो रहा है। अगर इसका आप चाय पीते हैं, काढ़ा पीते हैं साहब, इसको बढ़िया से देखिए, आप लोग पहचान सकते हैं कैसा है कैसा नहीं है। इसका पत्ता देखिए, ये इसका पत्ता होता है ऐसा। आप इसको बढ़िया से एक बार देखिए, ये देखिए इसका पत्ता है। आप लोग को कहीं भी जाएंगे तो आपके आसपास इसको मिल जाएगा। इसको थोड़ा बढ़िया से आप लोग देख लें और देख के ऐसे कहीं भी देखिए, देख रहे हैं ना, इसको बढ़िया से आप कहीं भी देख लेंगे तो इसको मिल जाएगा। ये है, जैसे ना किसी को आर्थराइटिस हो, भयंकर आर्थराइटिस हो, आप इसको बढ़िया से देख लीजिए, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा आपका। ये जोड़ों की बीमारी है। प्रत्येक हड्डी के अंत में एक पतला तथा रबड़ की तरह लचीला पदार्थ होता है, जिसे हम लोग कार्टिलेज कहते हैं। जो हाथ मुड़ता है ना, कार्टिलेज कहते हैं। देखिए किस तरीके से इसको चाय बना के केवल आपको पीना है। दवा करते हैं करते रहिए, ये नहीं कि दवा छोड़ देना है आपको। जो दवा करते हैं करते रहिए, लेकिन इसको बढ़िया से कहीं आपके आसपास मिलता है तो लेके आइए। हम तो इसका पैकेट बना के प्रचार कर रहे हैं, लोगों के पास जाते हैं, कहते हैं कि साहब लीजिए, इसको पीजिए, इससे कई रोग नहीं होगा। तो इसको बढ़िया से एक बार देख लें। जहाँ हम नहीं पहुँच पा रहे हैं वहाँ पे लोगों को जागरूक करिए। ठीक है साहब, इसको देखिए, जो प्रत्येक हड्डियों के अंत में, पर जितने भी हमारे हड्डियाँ शरीर में, उसके अंत में एक होता है कार्टिलेज होता है। देखिए इसको, वो लचीला पदार्थ होता है, तो पतला तथा रबड़ की तरह लचीला पदार्थ होता है, जिसे हम लोग कार्टिलेज कहते हैं। यह ना गद्दी का काम करता है और जोड़ों की हड्डियों को आपस में रगड़ने से बचाता है। और इसके अलावा पूरे जोड़ों के चारों ओर पतला टिश्यू होता है, जिसको हम लोग साइनिवल मेम्ब्रेन कहते हैं। इस मेम्ब्रेन से एक तरह का पदार्थ निकलता है जो साइनिवल फ्लड कहलाता है, और यही पदार्थ जोड़ों को चिकना बनाए रखने की वजह है, जिसकी वजह से हम लोग चल पाते हैं, फिर पाते हैं। और यही जो चिकनाई जैसे नहीं होती हम लोग की चिकनाई, ये खत्म हो जाती है। किसी बहुत आदमी इसको ग्रीस कहते हैं, ग्रीस खत्म हो गया। जब वो चिकनाई खत्म हो जाती है तो जो हम लोग चलते हैं ना, तो हड्डियां आपस में रगड़ खाती है। जैसे कहीं ये हो ना, जैसे ये इसको हम मोड़ते हैं, इसको मोड़ेंगे तो जब चिकनाई यहाँ के खत्म होगी क्या हुई, ये हड्डियां आपस में रगड़ खाएगी। जब रगड़ खाती है ना,
तो कभी कभी झिल्ली पे कहते सूजन आती है, बहुत लोग के पैरों पे, घुटने में, शरीर में सूजन आ जाता है जब ये रगड़ खाता है। तो साहब इसका बहुत ही बढ़िया पेटेंट आपका उपाय है जो मैं कह रहा हूँ। आप इस गिलोय को, ये कहीं भी मिलेगा, इसको बढ़िया से ध्यान से देखिए साहब, आप इसको कहीं भी मिलता है, इसको लेके चाय बनाना शुरू कर दीजिए। अगर हो सके तो इसमें अश्वगंधा मिला दीजिए। अश्वगंधा के अलावा भी इसमें कई चीज़ें, तुलसी है, हल्दी, ये कह रहा हूँ, जैसे अश्वगंधा हुआ, गिलोय हुआ, तुलसी हुआ, अदरक हुआ, लौंग हुआ, इलायची हुआ, दालचीनी हुआ, नहीं कई चीज़ें हैं इसमें आप मिला सकते हैं। देखिए हम लोग मिला के हम देते हैं, लोगों को बताते हैं, आपको कोई बीमारी नहीं आएगी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी बात को समझ गए होंगे, और उम्मीद करता हूं कि पूरे देश की सेवा के लिए एक बार आप आगे जरूर आए। ये किसी प्रकार का बुखार हो उसको समाप्त कर देगा। शुगर के लिए पेटेंट इलाज है, बढ़िया काम करेगा, ये समझ लीजिए। अगर आपको हार्ट का प्रॉब्लम हो, बहुत आदमी को हार्ट अटैक हो जाता है, आपको हार्ट का प्रॉब्लम हो, बीपी हाई लो की शिकायत हो, फालिज मार दिया हो, आप इसका चाय पी के देखिए कितना बढ़िया काम करता है। कोई पैसा तो नहीं लग रहा ना जी। इसका आसानी से आप चाय बना सकते हैं और इसको पी सकते हैं। थोड़ा कड़वा जरूर लगेगा, लेकिन हाँ, आपके जीवन के सारे कड़वापन को दूर कर देगा। किसी प्रकार का भी आपको बुखार हो, कोई भी बुखार हो, आपको बार बार आपको एलर्जी हो जाता हो, नाक बहता हो, छींकते हो, खांसी आता हो, दमा हो, जुखाम हो, सर्दी हो, आप इसको पीजिए, देखिए कितना बढ़िया काम करता है, कितना पेटेंट काम करता है। इसलिए सभी लोगों से हमारा विनम्र आवेदन है, आग्रह है कि आप लोग अपने बच्चों को, अपने पूरे परिवार को कहीं से भी उपलब्ध करिए। और ये सबसे बहुत बड़ी चीज़ है, हल्के में कतई मत लीजिएगा। अगर आपको अपनी जीवन बचाना है, जिंदगी बचाना है, आपको पैसा अपना बचाना है, डॉक्टरों के चक्कर नहीं लगाना है, तो आप गिलोय का काढ़ा पीजिए, एकदम चाय पीजिए। इसको चाय ही आप बोलिए, और कहीं से उपलब्ध हो, आपको रोग हो या ना हो। हमारे देश में सबसे बड़ी बीमारी जानते हैं क्या है? क्यों हम लोग जल्दी मरते हैं, क्यों जल्दी बूढ़े होते हैं? जब हम बीमार पड़ेंगे ना, तब लोग जाके जूस पिलाएंगे कि बीमार हो गए, चलो इसको जूस पिलाया जाए। लेकिन जब तक हम चलेंगे फिरेंगे ना, तब तक लोग कोई जूस के लिए घर वाले नहीं पूछेंगे, ना ही हम जूस पिएंगे, क्योंकि हम स्वस्थ हैं, हम चलेंगे, हम क्यों जूस पिए? ये सबसे बड़ी कमी हमारे देश में है। अधिकांश लोगों का दिमाग में यही भरा हुआ है कि जब हम स्वस्थ हैं तो हमको जूस की क्या जरूरत है, हमको दवा की क्या जरूरत है। और जब हम मरने लग जाते हैं ना, बीमार पड़ जाते हैं, तब लोग फल लेके आते हैं, जूस लेके आते हैं। बताइए, तो मरा हुआ घोड़ा घास खाता है क्या साहब? पहले ही क्यों ना जग जाए हम। तो आप लोगों से भी आग्रह है कि देश की सेवा में आगे आएं। ये बहुत बड़ी देश की सेवा है, जगाइए लोगों को, साधारण मत समझिए। जो मैं कर रहा हूं इसको हल्के में कतई मत लीजिए। ये बहुत बड़ी मानवता की सेवा आप करेंगे, बहुत बड़ी देश की सेवा करेंगे। अगर इस चीज को आप समझ जाते हैं, लोगों को जागरूक करते हैं कि गिलोय को अपनाइए, गिलोय का काढ़ा आप लोग पीजिए, ये आपकी देशभक्ति होगी। कोरोना ने सिद्ध कर दिया कि सरकार तक ने लोगों से आग्रह किया कि आप गिलोय का काढ़ा पीना शुरू कर दीजिए। अस्पतालों में आना शुरू हो गया, गिलोय का काढ़ा पीजिए, वहां से भी मिलना शुरू हो गया था, अस्पताल में भी। आखिर इसके अंदर ताकत नहीं होती, दम नहीं होता, तो क्या सरकार जागरूक करती क्या लोगों को? जरा आप सोचिए। तो बड़े बड़े अच्छे विद्वान, बड़े बड़े लोग इसका काढ़ा पीना शुरू कर दिए, चाय पीना शुरू कर दिए। तो आप लोग भी पीना शुरू कर दें, कहीं से हो इसको मंगवाएं, लें, और लेके प्रतिदिन चाय की जगह पे इसको अपनाएं। आपके बच्चे बीमार नहीं पड़ेंगे, बुखार आसपास उनके बिल्कुल भी नहीं आएगा। सर्दी, जुखाम, खांसी, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, हार्ट अटैक, शुगर, फालिज, फालतू जितनी रोग है आपके आसपास आएगा ही नहीं। आप जो दवा करते हैं, दवा करते रहिए। सही है तो भी पीजिए, बीमार है तो भी पीजिए, ये कोई नुकसान करने वाला चीज नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि हमारी बात को आप गौर से सुने होंगे, और देश की सेवा के लिए
परिवार की सेवा के लिए आप जरूर आगे आएंगे और इसको जरूर अपनाएंगे। जय हिंद, जय भारत। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को भी जागरूक जरूर करें।